बदलते मौसम में कैसे बचें? सर्दी, खांसी और फ्लू से बचने के उपाय। लहसुन और मिर्च को भोजन में शामिल करें। लहसुन गर्म होने के साथ ही एंटीबैक्टीरियल होता है और मिर्च में कैप्सेसिन नामक तत्व पाया जाता है जो नेजल और साइनस कंजेक्शन ठीक करने में सहायक है। विटामिन सी युक्त फल और सब्जियों का प्रयोग अधिक से अधिक करें। मशरूम, नींबू और शहद को डाइट में शामिल करें। जिंक युक्त भोज्य पदार्थों का भरपूर प्रयोग करें। दही, साबुत अनाज को भोजन में शामिल करें।